हेलो फ्रेंड, वेलकम टू रेखा क्रिएशन। फ्रेंड, आज के वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगी, अगर हम सिलाई करते हैं तो हमारी मशीन बहुत ज़ोरों से आवाज़ करती है सिलाई के दौरान, तो उसे हम कैसे ठीक करें। सबसे पहले हम आपको अपनी मशीन चला के दिखाते हैं। देखिए, हमारी मशीन बहुत ज़ोरों से आवाज़ कर रही है। आपने देखा, हमारी मशीन बहुत ज़ोरों से आवाज़ कर रही है। देखिए, ये हमारी ऑयल की जगह है। सबसे पहले हम इन जगहों पे ऑयल डालेंगे। देखिए, हमने इन जगहों पे ऑयल डाल लिया है। इसके बाद हम मशीन को पलट लेंगे। देखिए दोस्तों, ये हमारी बोबिल केस है, इसे हम निकाल लेते हैं। और पहले हम इसे साफ़ करते हैं। और इस जगह हम ऑयल डालेंगे। अगर आप इस जगह ऑयल देंगे तो आपकी मशीन कम आवाज़ करेगी। और देखिए, बाकी हिस्सों में भी आप ऑयल डालें। देखिए, हमने ऑयल डाल दिया है। अब इसे हम पलट लेते हैं। देखिए दोस्तों, हमने मशीन को सीधा कर लिया है। अब हम मशीन आपको चला के दिखाएंगे। आपने देखा होगा, पहले की अपेक्षा मशीन अब बहुत कम आवाज़ कर रही है। अगर आप रेगुलर बॉबिल केस में ऑयल डालेंगे तो आपकी मशीन आवाज़ बहुत कम करेगी और अच्छा से सिलाई भी होगी। फ्रेंड, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू।